जय श्री राम। भाइयों बहनों, मैं आचार्य महामंडल से डॉक्टर मौनानंद शास्त्री रामानंद आश्रम से। देखिए, जिन भाई बहनों को निमोनिया है, तेज बुखार है, बहुत ज़्यादा बार बार स्नोफीलिया की शिकायत है, उनके लिए लक्ष्मी विलास रस आप जो है शहद में मिला करके और राज मृगांक रस दोनों को लीजिए, आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। करें और स्वस्थ रहें। जय श्री राम।